दोस्तों ये है सैमसंग गैलेक्सी Z Fold 3 5G। इसका हम एक क्विक अनबॉक्सिंग देख लेते हैं। तो दोस्तों ये था सैमसंग गैलेक्सी Z Fold 3 का अनबॉक्सिंग। तो ये एक फोल्डिंग फ़ोन है, जैसे कि आपको पता है। इसमें आपको बहुत ही अच्छा डिजाइन देखने को मिल जाता है और ये आपको 3 कलर में अवेलेबल है। इसमें आपको ट्रिपल लेयर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है पीछे में और आगे में अंडर डिस्प्ले कैमरा, और आपको एक फ्रंट में और एक कैमरा देखने को मिलता है। तो फ्रंट में कहने के दो कैमरा है और इसमें आपको 4400 mAh की बैटरी देखने को मिलता है और एक अंडर डिस्प्ले कैमरा भी देखने को मिल जाता है। तो इसके था सैमसंग गैलेक्सी Z Fold 3